हेलो गाइस, ये है एलिफेंट। दिस इज व्हाइट डियर। तो कभी बाहर नहीं निकल पाएंगे। नहीं, यहाँ पे जाल लगा हुआ है। ये यहाँ से लगता है। उनकी मम्मा वहाँ बैठी है, देखो। वो क्या ढूंढ रही है? सब वो खेल रहे हैं। खेल रहे हैं। अपनी मम्मा के साथ खेल रहे हो? मम्मा तो उनकी बैठी है। वो बैठी है, मम्मा दिख गई इसके सीन में। बकरी नहीं है। गाइस, ये देखिए, हेलो गाइस, ये है टमाकी का गुफा। पापा, जो सेका होता है ना, वो होता है टमाकी। जो सेका होता है ना, सेका दो टमाकी। मुझे देखना है टमाकी। टमाकी आ जाओ। आओ, आओ, तू और की तरह उड़ता है क्या? तू और की तरह उड़ता है? ए टमाकी, टमाकी, कहाँ जाएगा तू? मैं तो यहाँ हूँ। टमाकी, मुझे तो देख ले। टमाकी, बाहर निकलने के लिए। टमाकी, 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 तुझे तो ये कुछ लगे थोड़े। आओ, वो देखो, वो आई क्या तुमके टुकड़ा ले गई थी? क्या तुमका टुकड़ा ले गई थी? जो लिखा हुआ बिल्ली, इसको खा जाए टमाकी को। नहीं खा पाएगा। वो टमाकी नहीं था, वो वोल्फ था। वो वोल्फ था, ये है टमाकी। देखो ये तो शेर की बात नहीं करता है, ऐसी करता है। हाँ, ये शेर की बात ऐसे ही घुमाता है शेर को। शेर को उल्लू बनाने की सोचता है ना। आयरन के बाद में जाना है। यहाँ कोई आयरन नहीं होता है। क्या होता है आयरन? सबकी कान में जहाँ चीजें रहती। मम्मा, मैं आयरन के बाद नहीं जाऊंगी। हम लायन देखने नहीं जा रहे हैं। गाइस, अब मुझे भूख लगी है और मैं नूडल्स खा रही हूँ। गाइस, सैंडविच भी बड़ी टेस्टी बने हैं। यहाँ से इसका लगता है यहाँ देखो, बोलो टाइगर सफारी। एलिफेंट टाइगर फ्री माइंड हो गया। गाइस, ये देखो लायन। तो बहुत खतरनाक है। गाइस, पीछे देखो, जंगल का नजारा भी ऐसा है। अरे नहीं, हवा भी और वो कार्ड भी लेगा वो। और उसके बच्चे भी और उसके माता पिता भी। और उसके बच्चे भी दिख रहे हैं मुझे। हाँ, और उसके पापा भी दिख रहे हैं। लगता है उसके पापा कितना आगे बोलते बोलते। देखिए गाइस, डियर है। मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ। हेलो, हेलो डियर, हेलो डियर। नहीं पापा। अरे देखो, इतना छोटा भी है। ये देखो, एक छोटे से ये देखो, इसके पीछे टमाकी पड़ा हुआ है। वो देखो, टमाकी नहीं है। टमाकी नहीं है। अरे वो तो दिख रहा है। वो देखो, एक छोटा सा बच्चा। पापा, वो देखो मोर। ये सारे जानवर कहाँ से आए पापा? सबको यहाँ रखा गया है। सबको यहाँ रखा गया है। क्यों रखा गया है? ऐसे कि लोग हम जैसे लोग देखने आएंगे। उनकी लाइट है।
अब हम दूसरे जानवर देखने जाएंगे। क्या क्या नहीं देखा? जिराफ और